Lavanya, are welcomed by FH Medical College. And honor our respected principal, sir. Look here, look here. Okay. Look here, man. Okay, sir. And next in row, Tanjung Parveen, to honor our academic director, sir. Sir, look here. Okay. Come up on the stage and hand over the hat to our respected people on the dais. Thank you, everyone. Guardians, on the head of departments and faculty and staff members and all our loving graduates. Today, it's a matter of proud privilege for us to warmly welcome you all to this beautiful program full of exuberance and excitement within which will create some beautiful memories for all of us. We warmly welcome you all to the graduation ceremony of Batch 2017. I, Shipanaz, and I, Nurin Ahmed, on behalf of FH Medical College welcomes you all. This is a much awaited event in every student's life as it gives the return to effort put in by students throughout their academic endeavor. It's a day full of joy, a day about pride and accomplishment, a day about celebration. It gives a sense of achievement and a sense of responsibility towards fulfilling further commitments. It fills the heart with mixed feelings, fulfillment and sadness, anxiety and eagerness, and to say goodbye to the most comfortable and secure life within the college walls and get ready. Talent and skills are the prop that are nurtured and groomed and given all the possible opportunities to grow and bloom. Graduation Day is a celebration of that harvest. This is a much awaited event in every student's life as it gives the return to efforts put in by students throughout their academic endeavor. Goals, challenges, and of course, opportunities. Anything is possible when you just believe in yourself. जो सफर की शुरुआत करते हैं वो मंजिल को पार कर लेते हैं. बस एक बार चलने का हौसला रखिए. अच्छे इंसान का तो रास्ते भी इंतजार करते हैं. With starting today's event, I would like to request our honorable principal sir to come up on the stage and address the audience. Respected Vice Chairman sir, Dr. Rehan sir, our chief guest Dr. Prashant Lavanya sir, Academic Director Dr. Mubarak sir, all students, all interns and their parents, very good evening to all of you. This is a very great moment and this is a pride moment for all of us and especially interns of 2017 batch. Your hard work, commitment and sincerity has made this moment possible. Today you will be receiving a provisional, you can say, degree or award, and my heartiest congratulations to all of you and your parents. Now you have become a doctor and you have achieved a first milestone of your medical journey. Until now,
you have enjoyed the freedom. Freedom of diagnosis, freedom of treatment, freedom of caring your patients. There were very less responsibility on you. But from today onwards, you'll have to act responsibly. You'll be accountable for all your actions. And you'll be supposed to deliver the best. And for that, because there is no excuse. And many a times you will find you will face situations where you will be in dilemma regarding your diagnosis and treatment. And those challenges will inspire you to learn more and more. That is, you have to be a lifelong learner. For your care to the patient, your knowledge is not enough, not sufficient. Besides this, you will have to be very compassionate, very polite, very honest. And you should be a very good communicator. You should be able to explain to the patient, to their relatives, their friends, the exact, you can say, the about your disease of the patient. So work very hard, be honest and sincere. So in the end, again, I congratulate you and give you my best wishes. Thank you very much. Thank you so much, sir, for your cherishing. Sir, for your cherishing words. और जिस तरह कहते हैं कि जब आप बोल रहे होते हैं तब आप वही बोलते हैं जो आप जानते हैं, मगर जब आप कुछ सुन रहे होते हैं तो कुछ आप नया सीख रहे होते हैं। इसीलिए कुछ अच्छा और नया सीखने के लिए मैं हमारे माननीय वाइस चेयरमैन सर को मंच पर आमंत्रित करूंगा कि वे आए और कुछ बोले। रेस्पेक्टेड चीफ गेस्ट सर डॉक्टर सुशांत लवानिया सर, प्रिंसिपल सर डॉक्टर मुबारक सर, और दूर दूर से आए हमारे बच्चों के बागबान, उनके पेरेंट्स, और बहुत खूबसूरत चेहरे जिनको हमेशा वाइट कोट में देखते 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 आंखें जैसे एक सी हो जाती है ना, और बहुत हसीन, बहुत खूबसूरत, कलरफुल, ऐसा लगा मुझे जैसे कैंपस में एंटर हुआ आपके प्रोग्राम में, किसी सुप्रीम कोर्ट की सेरेमनी में आ गया मैं गलती से। लेकिन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहे हैं आप सारे लोग, और चौथा बैच जा रहा है हमारा ये 2017, तो लगता तो यही है कि अभी आए अभी बैठे अभी दामन संभाला है। खैर, और बहुत अच्छा साथ रहा आपका, बहुत अच्छी तरीके से आपने परफॉर्म किया जिस मकसद के लिए आप यहाँ आए, और मुझे लगता है कुछ कदम दूर है बस वो आपका मकसद ही पूरा हो जाएगा। जैसे प्रिंसिपल सर ने कहा, सभी लोग डॉक्टर कहलाएंगे। वैसे तो MBBS पूरा, जो आपकी थ्योरी और प्रैक्टिकल एग्जाम पूरे हो जाते हैं, तो एंट्रेंस जो हाउस जॉब जो करते हैं तो डॉक्टर ही लिखते हैं, लेकिन अब सर्टिफाइड डॉक्टर हो जाएंगे माशाल्लाह। बहुत बहुत बधाई आपको, और सबसे ज्यादा बधाई आपके पेरेंट्स को। दुनिया में ईश्वर रब अल्लाह वाहे गुरु, इसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपके पेरेंट्स ऐसे हैं जो पूरी जिंदगी लगा देते हैं सिर्फ इस वजह से कि उनके बच्चे, उनकी जो आगे आने वाली लाइफ है उसे बहुत शानदार तरीके से गुजारे। इनकी कोई अपनी इच्छा नहीं होती, जैसे आप लोगों का जन्म होता है
पूरी जिंदगी माँ बाप की सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हो जाती है। सिर्फ टीचर होते हैं या माँ बाप होते हैं जो ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमसे बहुत आगे निकलें। आप लोगों को सिर्फ उनका सपना पूरा करना है और आप लोग बहुत लकी हैं, बहुत खुशकिस्मत हैं। MBBS का जो नीट होता है उसमें 16 से 18 लाख बच्चे एंट्रेंस में बैठते हैं। तो आप उन 80,000 में से हैं जो ये मर्तबा हासिल कर रहे हैं, तो कभी अपने आप को कम करके नहीं आंकना चाहिए। और मेरा मानना यह है कि रब चुनता है, ईश्वर अल्लाह भाई गुरु चुनता है हर किसी को एक खास काम के लिए। किसी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हो, प्रेसिडेंट हो, रब के दरबार में सबकी वैल्यू बराबर है। आपको जिस काम के लिए चुना है आपको उस काम को जी जान लगा के पूरा करना है। जबकि आजकल टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी है, जो हमारे जमाने के लोग थे एक कोई टॉपिक पढ़ने के लिए उनको या तो अपने उस्ताद के पास जाएं या कहीं से बुक लेके आएं, और सारे टॉपिक उसमें मिलते भी नहीं थे। अब आपके एक क्लिक पे पूरी दुनिया हाजिर है आपके सामने, लेकिन उसका हम लोग उस तरह से फायदा नहीं उठा रहे। जो एक सोशल मीडिया है, बच्चों का सारा वक्त उस पर बर्बाद हो रहा है। जो मोबाइल बना था इस काम के लिए, जो आपके हाथ में, पूरी दुनिया आपके हाथ में है कि इससे आप फायदा उठाएं, तो वो ना उठाकर हमारे बच्चों का ध्यान इधर उधर भटकता रहता है। जबकि रब ने आपको अगर चुना है तो आपको अपना वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए। देखो, जितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है, जितना बड़ा पद होता है, सेक्रीफाइस भी उतना बड़ा होता है। 70% जो बीमारी होती है वो मानसिक होती है। आपका एक प्यार भरा बात आपके पेशेंट के साथ उसकी 70% बीमारियां दूर कर सकता है। और आप ये समझिए, जो गोल्डन मिनट्स होते हैं, कोई आरटीआई का पेशेंट हो तो बच्चे भी अपने देख रहे हैं, उसके वालिद हैं, उसके फादर हैं, तो आपकी एक मिनट की लापरवाही उसकी सारी जिंदगी तबाह कर सकती है। तो आपको सिंसियरिटी के साथ सारे काम करने हैं। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी कोई गफलत, हमारी कोई लापरवाही किसी की दुनिया ही उजाड़ दे। अभी तक डॉक्टर्स को भगवान समझा जाता है और समझा जाता रहेगा। कुछ ब्लैक स्पॉट्स होते हैं, वो हर किसी उसमें होते हैं, महकमे में, ऐसा नहीं कि खाली हमारे मेडिकल लाइन में है। लेकिन जो अच्छे लोग होते हैं वो ध्रुव तारे की तरह हमेशा चमकते हैं। एक सवाल और आता है कि MBBS के बाद क्या करें। ज़्यादातर बच्चों का ये होता है कि MBBS के बाद हमें PG ही करनी है। दो ऑप्शन है आपके पास, या तो MBBS करें या ना करें। आज से अगर 20 साल पहले या 30 साल पहले का अगर आप इरादा देखें तो एक MBBS डॉक्टर की बहुत वैल्यू हुआ करती थी। यानी जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के सिटी हुआ करते थे उसमें MBBS बड़ा मुश्किल से एक दो मिलते थे। लेकिन आज जो हालात हैं, MBBS एक पूरी डिग्री नहीं है। सही कह रहा हूँ ना? क्या MBBS पूरी डिग्री है? बताओ, बोलो भाई, नहीं है ना। MBBS कंप्लीट नहीं मानी जाती जब तक आप PG ना करें। लेकिन ये भी बिल्कुल हकीकत है कि सभी बच्चों का पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन नहीं होना है, क्योंकि जैसे आप 18 लाख से निकल के 80,000 में आए, वो और तादाद कम हो जानी है। तो सबसे ज़रूरी तो ये है कि आप बहुत मेहनत करें। आपका जो आने वाला 1 साल है या 2 साल है, आपकी आगे आने वाली पूरी ज़िंदगी डिसाइड करेगा। और मेरी दुआ इंशाल्लाह सारे बच्चे अपना जो भी चाहते हैं मकसद, PG में कामयाब हों, इंशाल्लाह कामयाब हों। और अगर कोई कामयाब ना भी होता है तो ऐसा नहीं ज़िंदगी यहीं पूरी हो गई। तो फैमिली मेडिसिन है। अभी हिंदुस्तान में तमाम बड़े टाउन ऐसे हैं
जहां MBBS डॉक्टर नहीं है। आप अपने किसी शहर में देख लें जो BMS डॉक्टर है या जो खाली MBBS है, उनकी प्रैक्टिस इतनी ज़्यादा अच्छी है जो आपके शहर के दूसरे जो पोस्ट ग्रेजुएट जो किसी सर्जन हो चाहे गायनोकोलॉजिस्ट हो, उनसे अच्छे उनकी पेशेंट हैं और फाइनेंशियल कंडीशन भी उनसे अच्छी है। तो किसी का नहीं भी हो पाता है तो 3-4 साल वो किसी अच्छे डॉक्टर्स के साथ लग के अपनी प्रैक्टिस करें और जाके वो टाउन तलाश करें जहां उनकी बेहद ज़रूरत है। अभी जो गैप है हमारे हिंदुस्तान में डॉक्टर्स का और जो पेशेंट हैं वो बहुत बड़ा है, उसे भरने की अभी बहुत ज़रूरत है। तो आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको फल मिलेगा। सबसे पहले तो आपका ये है कि आप PG की तैयारी करें और सब्जेक्ट आप वो चुनें जो आपको पसंद हो। ये नहीं देखें कि भाई रेडियोलॉजी है उसमें बहुत पैसा है या डर्माटोलॉजी है उसमें बहुत पैसा है। जो आपका पसंदीदा सब्जेक्ट है उससे ही आप उसमें काबिल होंगे तो फाइनेंस की पैसे की कमी उसमें भी कभी नहीं होगी। तो एक फ्यूचर बहुत अच्छा फ्यूचर आपका इंतज़ार कर रहा है। अपने वालदेन के पेरेंट्स के हमें हमेशा शुक्रगुजार रहे कि उन्होंने इस काबिल आपको बनाया कि आप डॉक्टर बन रहे हैं। और मेरी दुआ है सभी के लिए, मेल हो फीमेल हो, वसीम बरेलवी साहब का शेर है कि जहाँ जाएगा रोशनियाँ लुटाएगा, जहाँ जाएगा रोशनियाँ लुटाएगा, किसी चराग का अपना कोई मकान नहीं होता। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।